तो गाइस आप देख सकते हैं दोनों बटन को दबाना पड़ता है। तो गाइस इस शॉर्ट वीडियो में मैं इसी आरसी कार को बना के दिखाने वाला हूं। उसके लिए मैंने कार का रिसीवर और रिमोट बाय किया है, जो कि मैंने अमेजोन से ही मंगाया है। गाइस आप देख सकते हैं। तो चलो इसको पैकेजिंग से बाहर निकालते हैं। बहुत ही अच्छे तरीके से प्रोटेक्ट होके आया है गाइस, इस टाइप से। तो चलो इस मेरे पास काफ़ी टाइम पहले ढांचा पड़ा हुआ था, जो कि आरसी कार का है गाइस, मैंने ही बनाया था। तो इसमें 2 डीसी मोटर लगे हुए थे, तो मैंने रिसीवर के साथ कनेक्ट किया। उसके बाद 2200 mAh का बैटरी लेके उसके इस टाइप से फिक्स कर लेने के बाद एक स्विच लेंगे, उसको बैटरी और रिसीवर के साथ कनेक्ट कर लेंगे, जिससे ऑन ऑफ किया जा सके। गाइस आप देख सकते हैं। उसके बाद मैंने इस रिमोट का प्लस माइनस बैटरी का कनेक्शन कर दिया इस टाइप से। मेरे पास पुराने कार का ऊपर वाला पार्ट पड़ा हुआ था, तो मैंने उसको लगाया। आप देख सकते हैं पूरा कंप्लीट हो चुका है। तो चलो इसकी टेस्टिंग करते हैं।